नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा नीति में। दोस्तों, बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से बहुत जल्द कई वैकेंसीज आने वाली है। इस वैकेंसी में क्या क्या पद रहेगी और क्या क्या कितनी वैकेंसी आएगी वो सब आपको बताएंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी जॉब से रिलेटेड अपडेट हो वो आपको सबसे पहले आती रहेगी। दोस्तों, इसमें ग्रेजुएशन और इंटर लेवल दोनों की है और इसी वर्ष से ये भर्ती पूरी की जाएगी। आइए देखते हैं दोस्तों क्या है पूरी खबर। तो यह रहा दोस्तों कि प्रथम इंटर कर्मचारी चयन आयोग के बारे में जो रिपोर्ट रहा वो ये रहा कि प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता 13,200 पदों के लिए ली जाने वाली इस प्रतियोगिता परीक्षा के मुख्य परीक्षा के आधार पर छात्रों की मेधा सूची तैयार की गई है मेंस एग्जाम के, और जिनकी प्रक्रिया बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों जो नई वैकेंसीज आने वाली है वो आप देख सकते हैं कि द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा के बारे में आने वाली है, परीक्षा के बारे में आने वाली है। इसके अलावा दोस्तों जो चल रही है वो है उर्दू अनुवादक सहायक, उर्दू अनुवादक और राजभाषा सहायक परीक्षा। इन तीनों पदों के लिए पिछले दिनों अलग अलग परीक्षाएं आयोजित की गई और कुल पदों की संख्या लगभग 1,500 है। इस माह के अंत तक इनके उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन फिर से शुरू हो जाएगा, जो पिछले दिनों लॉकडाउन के कारण बंद हो गया था। अगले 2-3 महीनों में इनका रिजल्ट भी निकालकर जल्द नियुक्ति प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। आगे देखते हैं दोस्तों क्या है कि द्वितीय इंटर स्तरीय के बारे में देखिए कि इसका विज्ञापन भी इस माह के अंत तक आने की संभावना है, जिसमें 2649 पद हैं। इसमें इंटर स्तरीय सहायक आप देख सकते हैं, स्तरीय सहायक, आशुलिपिक और निम्न वर्गीय लिपिक आदि शामिल हैं। अगला दोस्तों आप देख सकते हैं तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा, इसका विज्ञापन भी इसी महीने के अंत तक आने वाला है। इसमें रिक्तियों की संख्या लगभग 2,000 रहने की संभावना है। ज़्यादा आवेदन नहीं आए हैं विभिन्न एक सेकंड हाँ ज़्यादा आवेदन नहीं आए हैं। विभिन्न योजनाओं के तहत करीब 5,000 ही आवेदन आ सके हैं। इसका भी हालांकि अब उन पर प्रोसेस की जा रही है। अब दूसरा है विभाग के विभिन्न योजनाओं के आवेदकों में सबसे अधिक 8% आवेदन, ये आप पूरा डिटेल दिया गया दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि ये दो बड़ी वैकेंसी इंटर स्तरीय, द्वितीय इंटर स्तरीय, तृतीय स्नातक स्तरीय, मतलब एक इंटर स्तरीय और दूसरी ग्रेजुएशन स्तरीय वैकेंसीज बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से जल्द आने वाली है। इंटर स्तरीय जो 13,200 पदों की चल रही है उसका भी बहुत जल्द रिजल्ट आने की संभावना है। टाइपिंग टेस्ट भी होगा दोस्तों। इसमें टाइपिंग टेस्ट और उसका रिजल्ट जारी करते करते लगभग 3 महीना बीत जाएगा दोस्तों। तो देखते हैं कब तक ये होता है। हालांकि आयोग कह रही है कि अगले महीने इसका टाइपिंग टेस्ट करवा लिया जाएगा। बाकी के नए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।